सो फर्स्ट टॉपिक जो आता है वो आता है हार्ट साउंड्स के बारे में। राइट। हार्ट साउंड्स में सबसे पहले हम लोग देखेंगे ये प्रोड्यूस क्यों होता है। तो क्लोजर ऑफ द वॉल्व्स के कारण जो सराउंडिंग फ्लूइड होता है ना वो अचानक से वाइब्रेट करने लगता है तो नॉइज जनरेट होता है। तो ये हो गया कॉज ऑफ द हार्ट साउंड। अच्छा, हार्ट साउंड फर्स्ट हो सकता है, सेकंड हो सकता है। फर्स्ट हार्ट साउंड क्यों होगा? एवी वॉल्व क्लोजर की वजह से। और जो सेकंड हार्ट साउंड है वो क्यों होगा? सेमिलुनर वॉल्व्स क्लोज की वजह से। राइट। अब डिफरेंस बिटवीन फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड ये इंपॉर्टेंट है। देखते हैं क्या क्या डिफरेंस है। फर्स्ट हार्ट साउंड इतना तो पता है एवी वॉल्व के क्लोजर की वजह से। सेकंड हार्ट साउंड सेमिलुनर वॉल्व्स के क्लोजर की वजह से। अच्छा, एवी वॉल्व क्लोज कब होगा? जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल स्टार्ट होने वाला है, तो ऑन द ऑनसेट ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। सेकंड हार्ट साउंड कब आएगा? जब सेमिलुनर वॉल्व क्लोज करेगा, यानी वेंट्रिकुलर डायस्टोल के ऑनसेट पर स्टार्ट होगा। राइट। तो वेंट्रिकुलर डायस्टोल पे सेकंड हार्ट साउंड सुनाई दिया। कैरेक्टर क्या होगा? लो पिच, लाउड, लब एंड लॉन्गर ड्यूरेशन। तो एक ये देख लो ट्रिक थोड़ा सा। फर्स्ट हार्ट साउंड, राइट, ये एल जैसा दिख रहा है क्या? बिल्कुल। एल से क्या क्या हो जाएगा? लो पिच, लाउड हो जाएगा, लॉन्गर ड्यूरेशन का हो जाएगा और लब हो जाएगा। ठीक है, तो ये क्या हो गया? हार्ट साउंड वन हो गया। सिमिलरली देखते हैं हार्ट साउंड सेकंड के बारे में। जस्ट इसका उल्टा, लो पिच के जगह यहाँ हाई पिच है, शार्प साउंड है, शॉर्टर ड्यूरेशन है और डप जैसा है। ये ऐसे होता है, लब लब डप, ऐसा होता है। ठीक है। अब देखते हैं जो फर्स्ट हार्ट साउंड है ना वो कहाँ कहाँ सुनाई देता है। फर्स्ट हार्ट साउंड मेनली फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में सुनाई देगा। ठीक है, यहाँ पे देखो फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, और कहाँ वाला? लेफ्ट साइड वाला। अब लेफ्ट फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में दो स्पेस होता है, एक नियर द स्टर्नल बॉर्डर और एक मिड क्लैविकुलर लाइन वाला। राइट। तो जो मिड क्लैविकुलर लाइन के पास होता है उसको बोलते हैं मिट्रल एरिया। राइट। तो मिट्रल एरिया और ट्राइकस्पिड एरिया। तो फर्स्ट हार्ट साउंड लेफ्ट फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में सुनेंगे। कहाँ पर? कौन से एरिया में? मिट्रल एरिया में और ट्राइकस्पिड एरिया में। मिट्रल एरिया कहाँ होगा? एम से देखो, एम से क्या है? मिड क्लैविकुलर लाइन। और ट्राइकस्पिड एरिया स्टर्नल, राइट, स्टर्नल बॉर्डर के पास। तो देखो यहाँ पे क्लियर हो गया। फर्स्ट हार्ट साउंड मिट्रल और ट्राइकस्पिड एरिया में सुनाई देगा। जो मिट्रल एरिया है वो लेफ्ट फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस इंटरनल टू मिड क्लैविकुलर लाइन, और जो ट्राइकस्पिड एरिया है वो लेफ्ट फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस नियर द स्टर्नल बॉर्डर, यहाँ पे। और जो फर्स्ट हार्ट साउंड है वो आर वेव के साथ एसोसिएटेड है। ठीक है, जस्ट इसका देखते हैं। वहां पे फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस जो था ना वो फर्स्ट हार्ट साउंड के लिए था। जो हार्ट साउंड सेकंड होगा वो सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में जाएगा। अच्छा, सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में भी दो चीजें होंगी। राइट। बीच में क्या होता है? स्टर्नम। तो स्टर्नम के जस्ट लेफ्ट साइड और स्टर्नम के जस्ट राइट साइड। तो लेफ्ट साइड में क्या होगा? पल्मोनरी एरिया। राइट साइड में क्या होगा? एओर्टिक एरिया। ये देखो, एओर्टा में क्या आ रहा? आर आ रहा। तो इसको याद रख लो, राइट साइड। ठीक है। तो सेकंड हार्ट साउंड कहाँ सुनाई देगा? सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में। ये रहा सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस। सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में कौन कौन से एरिया होते हैं? पल्मोनरी एरिया और एओर्टिक एरिया। अच्छा, एओर्टिक एरिया, एओर्टा में क्या आ रहा? आर आ रहा, मतलब राइट साइड, स्टर्नम के राइट साइड में। वही चीज लिखा है, heard all over the chest but best heard over pulmonary and aortic area. Pulmonary area is located in the left second intercostal space just outside the sternum, और aortic area जो है वो located है right second intercostal space में just outside the sternum. T wave of the ECG के साथ associated है। right. अच्छा, थर्ड हार्ट साउंड पे देखते हैं। थर्ड हार्ट साउंड और फोर्थ हार्ट साउंड, ये भी थर्ड हार्ट साउंड क्यों जनरेट हो रहा है? देखो, वेंट्रिकुलर डायस्टोल प्रॉपर में क्या होता है? रैपिड फिलिंग फेज है। राइट। रैपिड फिलिंग फेज की वजह से जो कार्डियक वॉल्स हैं वो क्या करेंगे? वाइब्रेट करेंगे। ये देखो, इट इज ड्यू टू द वाइब्रेशन ऑफ द कार्डियक वॉल्स प्रोड्यूस्ड बाय द रैपिड फिलिंग फेज ऑफ वेंट्रिकल्स ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर डायस्टोल प्रॉपर। क्या हो गया? थर्ड हार्ट साउंड। फोर्थ हार्ट साउंड जो है वो आर्टेरियल सिस्टोल की वजह से, लो फ्रीक्वेंसी हो है, लो एम्पलीट्यूड है। राइट।
तो ये हो गया मेनली हार्ट साउंड्स के बारे में। ठीक है। अच्छा, इसके अलावा देखो हार्ट मर्मर्स। ठीक है। तो a number of different adventitious sounds or heart murmurs may also be detected। adventitious sound ये है। ठीक है। अच्छा, क्यों जनरेट हो रहा है? यहाँ पे देखो वॉल्स क्लोज हो गया था, सराउंडिंग फ्लूइड वाइब्रेट किया था इसलिए था। बट मर्मर में क्या होगा ना, जो वॉल्स का ओरिफिस है वो क्या हो गया, नैरो डाउन हो गया, जिसकी वजह से टर्बुलेंट फ्लो हो रहा है। ठीक है। तो यहाँ पे देखो यूजुअली एसोसिएटेड विद द टर्बुलेंस ऑफ द ब्लड as blood passes through the leaking walls or through a walls that has narrowed orifice resulting from disease। हार्ट साउंड किससे हुआ था? सराउंडिंग फ्लूइड वाइब्रेट किया था, सराउंडिंग फ्लूइड वाइब्रेट ड्यू टू क्लोजर ऑफ वॉल्स, वॉल्स क्लोज हो गया था। मर्मर्स किसकी वजह से आ रहा? पहले तो मर्मर्स जो है वो डिजीज कंडीशन में जो वॉल्स का ऑरिफिस है वो क्या हो गया, नैरो डाउन हो गया, जिसकी वजह से टर्बुलेंट फ्लो होने लगा। ये इंपॉर्टेंट है, टर्बुलेंट फ्लो, राइट। तो मर्मर्स का रीजन क्या है? टर्बुलेंट फ्लो। क्यों? क्योंकि डिजीज की वजह से वॉल्स का ओरिफिस कम हो गया। तो ये था। अच्छा, जो थर्ड हार्ट साउंड है और फोर्थ हार्ट साउंड है ये नॉर्मली नहीं सुनाई देता, राइट। दीज आर लेस इंपॉर्टेंट एंड दे आर नॉर्मली इनऑडिबल। तो इतना था हार्ट साउंड्स के बारे में। नेक्स्ट टॉपिक पे बात करते हैं लॉ ऑफ लैप्लेस और इसके फिजियोलॉजिकल सिग्निफिकेंस पे। मेन इसका फिजियोलॉजिकल सिग्निफिकेंस ही है। ठीक है। तो लॉ ऑफ लैप्लेस कुछ नहीं है, इट इज द रिलेशनशिप बिटवीन डिस्टेंडिंग प्रेशर एंड टेंशन ऑन द वॉल इन अ हॉलो विस्कस। ठीक है। देखो हॉलो विस्कस, मान लेते हैं ये एक ब्लड वेसल है, राइट। ये रेडियस है R1, ये रेडियस है R2। ठीक है। हॉलो विस्कस है, अंदर खाली है, ये वॉल्स है और अंदर में टेंशन जनरेट हो रहा है उसके वॉल्स पर T। तो क्या बोला, रिलेशनशिप बिटवीन डिस्टेंडिंग प्रेशर and tension in the wall of the hollow viscus। It states that descending pressure in a distensible hollow viscus is equal to tension in the wall divided by two principal radii। ये रहा। और ये कब? ये at equilibrium। So at equilibrium, descending pressure is equal to tension in the walls of hollow viscus divided by two principal radii of curvature। तो ये क्या हो गया, लॉ ऑफ लैप्लेस। अब इसका फिजियोलॉजिकल सिग्निफिकेंस जो है ना वो काम का है। ठीक है। दो फिजियोलॉजिकल सिग्निफिकेंस है। पहला, थिन वॉल्ड एंड डेलिकेट कैपिलरीज आर लेस प्रोन टू रप्चर। जैसे अगर मान लेते हैं ये थिन वॉल वाला कैपिलरीज है, ठीक है, और ये बहुत थिक वॉल वाला कैपिलरीज है। थिन वॉल कैपिलरीज, थिक वॉल कैपिलरीज, कौन सा इजीली रप्चर हो जाएगा? तो थिक वॉल वाला जो है वो रप्चर कर जाएगा, राइट। ये लेस प्रोन टू रप्चर है, ये मतलब है। तो थिन वॉल्ड एंड डेलिकेट कैपिलरीज आर लेस प्रोन टू रप्चर। वाई, ये ऐसा क्यों हो रहा है? तो देखो जो थिन वॉल कैपिलरीज है ना, जिसके पास वॉल थिन है, उसमें क्या हो गया, रेडियस कम, प्रेशर तो कांस्टेंट रहेगा जो ब्लड फ्लो हो रहा है, तो टेंशन को भी क्या होना पड़ेगा, कम। रिलेशन क्या था हमारा, P इज इक्वल टू T 1/R1 प्लस 1/R2। प्रेशर अगर कांस्टेंट है, रेडियस अगर घट रहा है, तो टेंशन को भी घटना पड़ेगा, तभी तो प्रेशर कांस्टेंट होगा। तो देखो यही रीजन है, थिन वॉल्ड कैपिलरीज में रेडियस कम हो गया तो टेंशन को भी कम होना पड़ेगा, और जैसे ही टेंशन कम हुआ तो लेस प्रोन टू रप्चर, राइट। ये हो गया फर्स्ट। सेकंड देखते हैं, डायलेटेड हार्ट हैज टू डू मोर वर्क देन नॉन डायलेटेड हार्ट। मान लेते हैं ये एक दिल है, ठीक है, और ये बड़ा वाला दिल है, ठीक है, ये हो गया डायलेटेड हार्ट, ठीक है, और ये हो गया नॉन डायलेटेड हार्ट। तो डायलेटेड हार्ट जो है ना, इसको क्या करना पड़ेगा, मोर वर्क, ये बोल रहा है। डायलेटेड हार्ट हैज टू डू मोर वर्क देन अ नॉन डायलेटेड हार्ट। क्यों? देखो डायलेटेड हार्ट के पास क्या होगा, रेडियस ज्यादा, प्रेशर को क्या रखना है, कांस्टेंट। तो अगर रेडियस बढ़ रहा है, रिलेशन क्या था, ये
अगर रेडियस बढ़ गया तो टेंशन को भी क्या होना पड़ेगा, बढ़ना पड़ेगा, तभी तो प्रेशर कांस्टेंट होगा। तो टेंशन क्या हो गया, बढ़ गया, किसमें, डायलेटेड हार्ट में। तो टेंशन बढ़ गया, और टेंशन बढ़ गया तो हार्ट को क्या करना पड़ेगा, ज्यादा प्रेशर से पंप करना पड़ेगा, इसलिए मोर वर्क करना पड़ रहा। वही लिखा, डायलेटेड हार्ट हैज टू डू मोर वर्क देन नॉन डायलेटेड हार्ट बिकॉज radius of the cardiac chamber is increased, greater tension must be developed in the myocardium to produce any given pressure। ठीक है, तो ये हो गया फिजियोलॉजिकल सिग्निफिकेंस। अब बात करते हैं कोरोडकॉफ साउंड्स पे। ठीक है, पहले तो कोरोडकॉफ साउंड्स होता क्या है, तो साउंड हर्ड व्हेन मेजरिंग while measuring BP via auscultatory method। वो स्पिग्मोमैनोमीटर से ऑस्कल्टेटरी मेथड जो ब्लड प्रेशर नाप रहे हैं उसको क्या, उसके दौरान जो साउंड सुनाई दे रहा है वो कोरोडकॉफ साउंड है। देखो 5 फेजेस होता है कोरोडकॉफ साउंड का, राइट। जो फेज 1 है ना, उसको हम लोग बोलते हैं सिस्टोलिक बीपी, और क्लियर टैपिंग साउंड होता है। जो फेज 2 है वो मरमरिश होता है। फेज 3 नॉकिंग एंड बैंगिंग। फेज 4 मफलिंग। और फेज 4 को ही हम लोग क्या बोलते हैं, डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। ठीक है। फेज 5 क्या होता है, नो साउंड हर्ड, यानी डिसअपियरेंस ऑफ द साउंड, नो साउंड हर्ड। बट यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज देखना, हमने क्या बोला, फेज 4 को बोलते हैं डायस्टोलिक बीपी, फेज 5 इज नो साउंड इज हर्ड, यानी डिसअपियरेंस ऑफ द साउंड। बिगिनर्स कैन नॉट अप्रिशिएट बिगिनिंग ऑफ मफलिंग साउंड, यानी फेज 4 को बिगिनर्स अप्रिशिएट नहीं कर सकते, इसलिए डिसअपियरेंस ऑफ द साउंड मे बी कंसिडर्ड एज डायस्टोलिक प्रेशर। मतलब ऐसे तो फेज 4 जो होता है ना, वो होता है डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर, बट बिगनर्स इसको अप्रिशिएट नहीं कर सकते। तो जो फेज 5 है, यानी साउंड सुनाई ही नहीं दे रहा, वो क्या हो जाता है, वो डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर हो जाता है क्लिनिकली। यही बात है। तो हम लोग क्या, जो जब हम लोग नापते हैं बीपी, तो डिसअपियरेंस ऑफ द साउंड जो है ना, उसको कंसिडर करते हैं डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। जब साउंड अपीयर हुआ, सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर। ठीक है, जब साउंड अपीयर हुआ तो उसको बोले सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, फेज 1। जब डिसअपियर हो गया उसको बोले डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर, फेज 5, जो क्लिनिकली डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर है। अच्छा, ये साउंड क्यों सुनाई दे रहा, ठीक है, देखते हैं। तो नॉर्मली जो आर्टरी से ब्लड फ्लो करता है वो कैसा होता है, स्ट्रीमलाइंड या लैमिनार, एकदम इवनली फ्लो कर रहा होता है, लेयर्स एकदम पैरेलल होते हैं। ठीक है, तो इसकी वजह से कोई साउंड नहीं आता आर्टरीज में। ठीक है, बट व्हेन द कफ प्रेशर इज reduced, small amount of blood are ejected at high velocity through partially narrow artery, turbulence flow is generated। यहाँ पे जो लैमिनार फ्लो था अब किस में कन्वर्ट हो गया, टर्बुलेंट फ्लो में। क्यों, क्योंकि जैसे ही प्रेशर कम किए, ठीक है, ब्लड क्या होने लगा, इजेक्ट होने लगा एकदम हाई वेलोसिटी से, राइट। जब जहाँ पे हमने कफ बांधा था, प्रेशर रिड्यूस किया, अब स्मॉल अमाउंट ऑफ ब्लड जो है वो बहुत हाई वेलोसिटी के साथ इजेक्ट कर रहा है, जिसकी वजह से टर्बुलेंट फ्लो जनरेट हो रहा, और हमें क्या सुनाई दे रहा, साउंड्स। अच्छा, थर्ड रीजन एक और है, एक और रीजन है कि साउंड क्यों सुनाई दे रहा। तो लोअर पार्ट में, यानी कफ के नीचे ऑलरेडी ब्लड प्रेजेंट है, तो जो हाई वेलोसिटी से ब्लड इजेक्ट हुआ ना, वो क्या करेगा, ब्लड कॉलम बिलो द कफ इज सेट इनटू वाइब्रेशन by jet of the blood striking against it, which produce sound। तो ये भी हो गया, तो ये हो गया हमारा कोरोटकॉफ साउंड्स।